अरे हमने खुद ही सिगरेट पी पी कर दिल को जला रखा है। मेरे दिल में हजारों ख्वाब जगा कर अब तुम किसी और के साथ जा रहे हो, जिसे देखकर चलती थी सांसें तुम्हारी, आज उसी से अपना हाथ छुड़वा रहे हो। तो फिर साफ साफ क्यों नहीं कह देते कि अब मेरा मन भर गया है तुमसे।